एक गांव में एक होशियार कुत्ता था। रोज सुबह वह गले में टोकरी लटकाकर दूध बेचने निकलता। लोग हैरान थे। कुत्ता बिना भौंके सीधा ग्राहक के दरवाजे पर बैठ जाता। ग्राहक दूध लेता, पैसे टोकरी में डाल देता और कुत्ता अगले घर चला जाता। एक दिन शहर से आया लड़का बोला, इतना समझदार कुत्ता देखा ही नहीं। गांव वाले मुस्कुराकर बोले, हाँ, लेकिन कभी कभी इसका दूध पीते पीते मूंछें सफेद भी हो जाती हैं।